आज हमारे पास ये सेंचुरी का 32 इंच का एलईडी टीवी रिपेयर होने के लिए आया है, जिसमें प्रॉब्लम थी इनके स्पीकर की। कस्टमर का कहना है कि इनके स्पीकर से आवाज़ अच्छी नहीं आ रही है। तो बिना कुछ देरी किए हुए इनके स्पीकर को दोनों हम निकाल लेते हैं और निकालने के बाद पता चलता है कि ये दोनों बॉक्स में पैक हैं। तो इनको काट कर हम अलग कर लेते हैं। अलग करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंडीशन है इनकी। और ये छोटे वाले दोनों स्पीकर लगे हुए हैं। इनको जब हटा कर देखते हैं तो ये पूरी तरीके से सड़ चुके हैं इनके स्पीकर। इसमें ये पहला था और ये दूसरा वाला, इनकी कॉइल तक अलग हो गई है। तो कहाँ से इनमें आवाज़ आएगी? तो हमारे पास सेम ना होने की वजह से हमने इसमें ये दूसरे वाले 4 ओम के स्पीकर जो अब आते हैं एलईडी टीवी में, इनको हमने इंस्टॉल किया है। और इंस्टॉल करने के बाद इनको हम अच्छे से पैक करते हैं। देख सकते हैं ये पहला वाला है और ये दूसरा वाला है, साइड में रखा हुआ है। इनको अच्छे से हम पैक कर देते हैं और इनकी फिटिंग बिल्कुल प्रॉपर आ जाती है, देख सकते हैं आप। और ये टीवी बिल्कुल रेडी हो चुका है।